दोस्तों, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज बाइक को सर्विस में लेके जा रहे हैं हम। जो किलोमीटर से वो माइनस हो चुके हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। आप लोग ये सर्विस फंक्शन में देखोगे तो ये जो किलोमीटर्स है वो 2000 से भी ज़्यादा हो चुके हैं, लेकिन हमारी सर्विस है वो माइनस में चल रही है। तो बाइक को सर्विस में लेके चलते हैं, तो वीडियो में आगे तक ज़रूर बने रहना। चलिए निकला जाए यहाँ से। काफ़ी टाइम बाद मैं बाइक लेके निकल रहा हूँ। तो काफ़ी टाइम हो गया मैंने बाइक की सर्विस नहीं करवाई थी। सिर्फ ऑयल और ऑयल फिल्टर होता है वो चेंज करवाया था मैंने, और अब टाइम आ गया है बाइक को सर्विस करवाने के लिए। तो बाइक सर्विस करने के लिए मैं अडाजन जा रहा हूँ।
मैं बार बार कंफ्यूज हो रहा हूँ कि हमारी जो वीडियो है वो रिकॉर्डिंग हो रही है या नहीं है हो रही है, क्योंकि उसका जो सेंसर में से आवाज़ आता है वो मैंने फ़िलहाल तो ऑफ कर रखा है, इसलिए कुछ पता नहीं चल रहा है मुझे। और थोड़ी देर बाद हम अड्डाजान का जो सर्विस स्टेशन है वहाँ पे पहुँच जाएंगे। यहाँ से हमें राइट जाना है। थोड़ा नया नया सा लग रहा है, काफ़ी टाइम बाद आ रहा हूँ तो भूल गया हूँ मैं। आगे पेट्रोल पंप है, वहाँ से अंदर है। और हाँ, वीडियो में ज़रूर बने रहना, क्योंकि हमारा सर्विस का जो कॉस्ट आता है कितना आता है वो मैं आप लोगों को लास्ट में बताऊँगा। और ये हम आ गए यहाँ पे KTM सर्विस स्टेशन पे। बाइक हमने सर्विस पे लगा दी है और अभी हम नाश्ता करने के लिए जा रहे हैं। नाश्ता करके हम वापस जा रहे हैं। काफ़ी अच्छा लगा हमें नाश्ता करके। कंप्लीट हो चुकी है और ये देखो कितना पेमेंट हुआ है हमारा। तो अभी अड्डाजान से निकलते हैं घर जाने के लिए। अभी सर्विस करवाने के बाद वापस जा रहे हैं हम घर के लिए। तो टोटल कॉस्ट कितना हुआ वो अपन लोगों ने देख लिया है। तो ये इतना कॉस्ट हमेशा होता ही है। वैसे आज के वीडियो में कुछ दिखाने जैसा था नहीं, लेकिन आप जो भी पूछना है वो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं रिप्लाई देने की ज़रूर कोशिश करूँगा। सर्विस कराने के बाद बाइक काफ़ी स्मूथ हो चुकी है। और आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। और वीडियो अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो मिलते हैं किसी अच्छी वीडियो में। बाय बाय।